हेलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टोटल सॉल्यूशन मिलान। दोस्तों, जो भी मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बगल में रखा बेल आइकन को भी दबा दो, क्योंकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आप लोगों के पास चला जाएगा। तो दोस्तों भाइयों, दिल थाम के बैठिए, मैं फिर से ले आया वो सोनी का होम थिएटर जो कॉपी वाला है, घटिया सा होम थिएटर, उसका ही रिपेयर करेंगे। तो देखिए, इसको 220 वोल्टेज दे दिया मैंने एसी में। तो देखिए ऑन है, लेकिन अभी दिखा रहा हूँ सीरीज का बल्ब थोड़ा जल रहा है। देखिए सीरीज का जो बल्ब है 100 वाट का, वो उसका फिलामेंट जल रहा है। तो दोस्तों, तो देखिए इसका जो है एसी लाइन मैंने खोल दिया। अभी इसको हम टेस्ट करेंगे, इसका जो आईसी टेस्ट करेंगे। लेकिन दोस्तों, मैंने मीटर थोड़ा साइड में रखा हो, भूल गया था, इसीलिए मीटर दिखा नहीं पा रहा हूँ। तो मीटर को कंटिन्यूटी मोड में रख के हम इसको टेस्ट करेंगे, क्योंकि कस्टमर खड़ा था और जल्दी में था, इसीलिए इसका जल्दी में वीडियो किया, इसीलिए उतना ख्याल नहीं रहा। तो देखिए आईसी चेक कर रहा हूँ, सभी आईसी हमको शॉर्ट दिख रहा है। तो सभी शॉर्ट दिख रहा है, ख़राब दिख रहा है। तो इसमें से 2 आईसी तो शॉर्ट था और एक आईसी का हाई ओम्स था। तो चलिए इसको क्या करेंगे, बारी बारी एक एक करके सब आईसी को हम खोल लेते हैं। उसके बाद नया आईसी डालेंगे, डालने के बाद देखेंगे। तो देखिए इसको जो है थोड़ा पेस्ट लगाना पड़ेगा, थोड़ा पेस्ट लगा लेता हूँ, क्योंकि इसका जो सोल्डर होता है वो भी घटिया सोल्डर होता है। तो अच्छा वाला ज़्यादा जो हीट होता है आयरन, उसी से उठता है। तो 30 वाट का आयरन से उठाने में थोड़ा तकलीफ़ हो रहा है। तो देखिए मैं जल्दी से इसको थोड़ा फास्ट कर दिया वो वीडियो को, हम वो उठा लेते। आईसी का जो लेग वो काट दिया मैंने। तो अभी देखिए इसका नाट खोल के निकलता हूँ वो बोर्ड को बाहर। तो मैं इसको घटिया क्यों बोलता हूँ, देखिए इसका जो हीट सिंक है जो कुत्ता जैसा पतला है, ठीक है, इतना पतला है कि बहुत हीट होता है, आईसी जल्दी ख़राब हो जाता है। ये कंपनी अगर इसका हीट सिंक थोड़ा ज़्यादा मोटा कर देता, अच्छा कर देता, तो ये वाला होम थिएटर भी दूसरा कंपनी जैसा वर्क करता, बहुत दिन लास्टिंग करता। तो इसको देखिए मैंने अच्छी तरह से जो सोल्डर है आईसी का पिन का, तो वो हमने अच्छी तरह से वो सोल्डर उठा देता हूँ, क्योंकि आईसी डालने पे अच्छी तरह वो बैठ जाएगा। तो अभी सेकंड वाला आईसी भी उठा लेता हूँ। तो डिसोल्डर वर्ड से मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर दिया। तो अभी देखिए मैंने नया आईसी भी डाल दिया है। तो अभी इसको सोल्डर करेंगे। तो उससे पहले बोर्ड को थोड़ा नाट कस देता हूँ। तो ये कंपनी दोनों नाट भी नहीं दिया था बोर्ड के साथ हीट सिंक को लगाने के लिए, मैंने दोनों नाट डाल दिया। तो अभी जो है इसका तीनों आईसी चेंज करेंगे। तो तीनों आईसी लगा लिया, अभी जल्दी से इसको सोल्डर कर देते हैं। तो दोस्तों, मेरा वीडियो अगर अच्छा लगता है आप लोगों को, तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा वीडियो को शेयर कीजिए। और मेरा और भी वीडियो है, मेरा डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक रहता है, उससे भी वीडियो देख सकते हो। और मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके भी मेरा वीडियो देख सकते हो। और मेरा वीडियो के ऊपर जो आई बटन है उसमें भी क्लिक करके वीडियो देख सकते हो। और भी वीडियो है, तरह तरह का वीडियो है, जो भी चीज़ आता है उसका ही मैं वीडियो बनाता हूँ। तो देखिए अभी एसी 220 लाइन दे रहा हूँ, अभी बल्ब को देखना, ठीक है। अभी जो है बल्ब का फिलामेंट नहीं जलेगा। देखिए लाइन दे दिया, अभी दिखा रहा हूँ बल्ब को, देखिए इसका फिलामेंट नहीं जल रहा है, फिर से दिखा रहा हूँ। और तो देखिए इसका, अभी इसको हम सेट कर लेंगे कवर के साथ। तो जल्दी से इसको सेट कर लेते हैं। उसके बाद स्पीकर लगा के
चेक करेंगे कि ये चलता है कि नहीं चलता है, क्योंकि ये बोर्ड में मैंने सब चेक कर लिया, हमको सिर्फ आईसी ख़राब दिखा और एक रेजिस्टेंस भी जो है वो थोड़ा जला हुआ था, तो उसको भी मैंने चेंज कर दिया। तो वो 10 ओम्स का रेजिस्टेंस था, बाकी सभी ठीक है। तो इसको जो है बोर्ड को हमने कस दिया है ढक्कन के साथ। अभी ये ढक्कन को लगाएंगे, लेकिन उससे पहले इसका जो एसी वायर है वो भी टूट गया, घटिया सा था। तो मैं क्या कर रहा हूँ, उसमें जो प्लास्टिक वायर होता है वो अच्छी कंपनी का है, राजधानी कंपनी का है, 1439। तो वही तार लगा रहा हूँ, क्योंकि कस्टमर ज़्यादा खर्च नहीं करेगा, तो इसमें कम खर्च में हो जाता है। तो इसको लगा के इसको थोड़ा गांठ लगा देंगे, क्योंकि खुल जो खींचातानी में खुल नहीं जाए। तो इसको हम एक लेग स्विच के पावर स्विच के साथ सोल्डर करेंगे और एक लेग ट्रांसफार्मर के साथ सोल्डर करेंगे। और उसके बाद ये वायर का जो एंड में एक 2 पिन प्लग लगा देंगे। बस इसका एसी कॉर्ड तैयार हो जाएगा। उसके बाद इसको ढक्कन को मैं थोड़ा अटक देता हूँ अच्छी तरह से, क्योंकि नहीं तो जब इसका साब ऊपर बजेगा तो ढक्कन खोल के गिर जाएगा, तो उसमें वायर थोड़ा टूट सकता है। इसीलिए इसका जो एक स्क्रू हम अच्छी तरह से कस देंगे, क्योंकि अगर नहीं चलेगा तो फिर इसको खोलना पड़ेगा, इसीलिए एक ही स्क्रू हम कसेंगे। तो चलिए अभी 220 वोल्ट देंगे। तो वही इस वायर के एंड में एक 2 पिन प्लग लगा देते हैं। इसमें एसी कॉर्ड जैसा ही काम करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और सालों साल चलेगा। ये टूटता नहीं है। वो कंपनी जो वायर देता है वो बहुत घटिया देता है इसका। ये वाला होम थिएटर दोस्तों 500 रुपया में ख़रीदा कस्टमर, उसको 2000 रुपया बोल रहा था, तो उसने बोला 500 रुपया देंगे, तो 500 रुपया में दे के गया है। तो चलिए अभी इसको एसी लाइन दे देते हैं। उसके बाद स्पीकर लगा के देखेंगे, वही हम जो स्पीकर से टेस्ट करते हैं वही स्पीकर लगाएंगे इसमें। वो 20 वाट का ऊपर है। चलिए लगा दिया। अभी देखिए चारों बॉक्स हम चला के देखेंगे चारों बॉक्स के पिन में। तो अभी देखिए एक बॉक्स तो चल रहा है, ठीक है, और दूसरे में देखेंगे चलता है कि नहीं चलता है। चल रहा है। अब तीसरे में देखेंगे, ये भी चल रहा है, और चौथे में देखेंगे, चौथे में चल रहा है दोस्तों। थोड़ा साउंड कम है, इसीलिए इसका जो 100K का वॉल्यूम स्विच है वो थोड़ा ख़राब है, मतलब बहुत दिन यूज़ नहीं किया, रस्ट वगैरह पड़ गया, इसीलिए थोड़ा चौथा बॉक्स में साउंड कम दे रहा है। तो उसमें कोई बात नहीं, और थोड़ा ऑयल डालने से ठीक हो जाता है अगर अच्छा होता है तो देखिए हम दिखा रहा हूँ, यही वाला वो होम थिएटर है। तो दोस्तों ओके, थैंक यू वाचिंग माय वीडियो। दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, नया वीडियो को देखने को मिलेगा।